नमस्कार दोस्तों, बुआज मैजिक में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं दोस्तों हल्दी वाला दूध। इससे पहले वाली रेसिपी में हमने आपको काढ़ा बनाना सिखाया था, और जो बहुत ही इफेक्टिव रहा होगा, आपने बनाया होगा। तो अब हम आज आपको बनाएंगे हल्दी वाला दूध। आपको काढ़े के बारे में पिछली रेसिपी में बताया था, तो अब हल्दी वाला दूध, जैसे कि हमने आपको काढ़े के बारे में बताया था कि उसको खाली पेट लेना है सुबह, तो हल्दी वाला दूध हमें रात को सोते वक्त लेना है। जिस तरह से जितना इफेक्ट हमें वो काढ़ा करेगा, उसके साथ अगर हम हल्दी वाला दूध लेंगे रात को, तो ये सभी रोगों को नाश करता है, रोगों का, और बहुत ही लाभदायक। तो चलिए दोस्तों, अब हम हल्दी वाला दूध बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए वो मैं बताती हूँ आपको। हमने 1 गिलास दूध लिया हुआ है। ये हमने 5 से 6 तुलसी के पत्ते लिए। चौथाई चम्मच हमने लिए काली मिर्ची, और ये हमने सौंठ का पाउडर लिया हुआ है, वो भी चौथाई चम्मच है। आप चाहिए तो अदरक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं इसमें। ये हमने 2 लौंग ली हुई है, और ये है हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लिया है हमने। तो हम अब दूध बनाना स्टार्ट करते हैं। दूध को हम इसमें बर्तन में डाल देंगे, सेम करेंगे। अब हम इसको थोड़ा सा गर्म होने देंगे। दूध थोड़ा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे ये सौंठ का पाउडर, काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। ये है हल्दी पाउडर, गैस को थोड़ा कम कर देंगे। और ये तुलसी के पत्ते हैं, उनको इस तरह से हम इसमें तोड़ के डाल देंगे। तुलसी के पत्ते इसमें बहुत जरूरी है दोस्तों। लौंग जो हमने लिए इनको हम थोड़ा सा कूट लेंगे। इस तरह से हमने इसको हल्का सा कूट के रखा है। अब हम इसको इसमें डाल देंगे दूध में। दो चम्मच शक्कर डाल देंगे हम इसमें। थोड़ा सा नमक डालेंगे, इससे गला सही रहता है दोस्तों। देखिए अभी दूध थोड़ा गाढ़ा हो गया है। अब हम इसको और 2 मिनट उबाल के और फिर इसको हम छान लेंगे गिलास में। ये हमें इसी तरह से हल्दी वाले दूध को भी हमें इसी तरह से उबालना है, जब तक इसमें सारे मसाले मिक्स ना हो जाएं। और सबसे इम्पोर्टेंट है दोस्तों कि ये जो हल्दी वाला दूध होता है, ये हम सर्दी के टाइम में भी ले सकते हैं। जैसे हमें हल्की फुल्की सर्दी हुई है, या फिर हमें फीवर है, या फिर हम बहुत थके हुए हैं, या फिर हमें बच्चों को कहीं भी चोट लग जाती है। चोट में भी ये बहुत ज़्यादा फायदा करता है। और हल्दी वाला दूध नॉर्मली हम अगर रात को लेके सोते हैं तो सुबह हमें काफ़ी फ्रेश फील होता है। तो पहले जो मैंने आपको काढ़े के बारे में बताया था, तो वो काढ़ा हमें जिस तरह से हमने सुबह काढ़ा, अभी जो फ्लू फैल रहा है उसके हिसाब से हमें सबसे पहले क्या करना है। इससे पहले मैंने जो रेसिपी डाली थी कि हमने जो काढ़ा, सब सुबह हमें खाली पेट काढ़ा लेना है, और रात को सोते वक्त हमें दूध लेना है। ये आपको ध्यान रखना है। ये अगर हमने कंटिन्यू रखा तो हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो सकती। घर में रह के हम काफ़ी सेफ रह सकते हैं, और कोई भी दवाई हमें बाहर की लेने की ज़रूरत नहीं है। ये दोनों चीज़ें मैंने खुद आजमाई हुई है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि आप ये ज़रूर इस्तेमाल करें। अभी हमारा दूध होने को आया है। हमारा हल्दी वाला दूध रेडी है, और ये मोस्टली बच्चों को बहुत ही पसंद आता है, बहुत ही टेस्टी भी लगता है ये। तो आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और ये अपनी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि कम से कम एक बार आप ये ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
है।